शेती शिक्षण राजकारण क्रीडा मनोरंजन नमस्कार मी उमेश मोहित्याने आपण पाहताय प्रकट महाराष्ट्र खारघर येथील सरस्वती कॉलेज ऑफ इंजिनिअरिंग एन एस एस विभागाच्या वतीने डॉक्टर चेतन सोलंकी यांचे ऊर्जा साक्षरता कार्यशाळेचे आयोजन सरस्वती कॉलेज ऑफ इंजिनिअरिंग खारघर यांच्या वतीने मुंबई विद्यापीठ एनएसएस विभागाच्या वतीने सोमवार दिनांक एकोणतीस जानेवारी ते शुक्रवार दिनांक दोन फेब्रुवारी दोन हजार चोवीसपर्यंत रेसिडेन्शियल लीडरशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम अर्थात निवासी नेतृत्व प्रशिक्षण कार्यक्रमाचे आयोजन करण्यात आले होते या कार्यक्रमादरम्यान मंगळवार दिनांक एक फेब्रुवारी दोन हजार चोवीस रोजी सकाळी नऊ ते एक या वेळेत सोलर मॅन ऑफ इंडिया आय आय टी मुंबईचे डॉक्टर चेतन सोलंकी यांचे एनर्जी लिटरसी वर्कशॉप म्हणजेच ऊर्जा साक्षरता कार्यशाळेचे आयोजन करण्यात आले होते यावेळी डॉक्टर चेतन सोलंकी यांनी प्रात्यक्षिकासह माहिती देत विद्यार्थ्यांशी संवाद साधला एन एस एस विद्यार्थ्यांचाही उत्स्फूर्त प्रतिसाद होता या निवासी नेतृत्व प्रशिक्षण कार्यक्रमाला अठ्ठावीस कॉलेजमधून एन एस एसचे पन्नास विद्यार्थी सहभागी झाले होते हा प्रशिक्षण कार्यक्रम सरस्वती कॉलेज ऑफ इंजिनिअरिंग नियर एम एस ई बी सबस्टेशन सेक्टर पाच खारघर नवी मुंबई महाराष्ट्र चारशे दहा दोनशे दहा या ठिकाणी संपन्न झाला यावेळी सरस्वती कॉलेज ऑफ इंजिनिअरिंगच्या मुख्याध्यापिका प्राध्यापिका डॉ मंजूषा देशमुख क्षेत्र समन्वयक प्राध्यापिका डॉ सुनीता पाल कार्यक्रम अधिकारी प्राध्यापक संजीव सिंह स्थापत्य अभियंता विभाग प्रमुख प्राध्यापिका पूजा सोमानी प्रथम विभाग प्रमुख प्राध्यापिका डॉक्टर सायली चौधरी रजिस्टर अमर शिंदे आय टी प्रमुख प्राध्यापिका श्रद्धा सुबेदार जिल्हा समन्वयक ठाणे झोन चारचे प्राध्यापक नितीन देशमुख उपस्थित होते हा कार्यक्रम यशस्वी करण्यासाठी एन एस एस विद्यार्थी तेजस्वी मोरे साहिल मराठे आकांक्षा लाड प्रथमेश पाचुपाते अथर्व साळवी साहिल शिंगारे यांनी प्राध्यापकांच्या मार्गदर्शनाखाली प्रचंड मेहनत घेतली ప్రతినిధి ఉమేష మోహితే నవీ ముంబయి आज हमारे साथ है सोलर मैन ऑफ इंडिया प्रोफेसर चेतन सोलंकी सर आज वो हमें बताने वाले हैं उनकी यात्रा के बारे में उन्होंने कैसे शुरुआत की और आज वहाँ इनको सरस्वती कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में आकर कैसा लगा हाय एवरीवन uh, तो ये जो मैंने यात्रा है 2020 में चालू की थी और 2030 तक चलेगी 11 साल की यात्रा है क्योंकि ये जो क्लाइमेट है चेंज नहीं हो रहा है हो चुका है और ये हर व्यक्ति ने चेंज किया है हर व्यक्ति जो एनर्जी को उपयोग करता है मटेरियल का उपयोग करता है और हर व्यक्ति के कारण ये सॉल्व भी होगा मुझे लगता है कि मात्र गवर्नमेंट के प्रयासों से पॉलिसी बना के प्रोजेक्ट बना के इसको ठीक नहीं किया जा सकता क्योंकि हम सब एनर्जी का उपयोग करते हैं हम सब कार्बन कार्बनिमेशन करते हैं हम सब क्लाइमेट चेंज करते हैं इसलिए हम सबको ठीक भी करना चाहिए तो मुझे लगता है कि एक जनता एक जन आंदोलन की जरूरत है एक पब्लिक मूवमेंट की जरूरत है कि करोड़ों लोग इसमें जुड़े और इसी के लिए मैंने यात्रा चालू की है और आज मेरी यात्रा यहाँ पर खारगर में सरस्वती कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग आई और बहुत अच्छा प्रोग्राम यहाँ पे एनएसएस और कॉलेज में ऑर्गेनाइज किया था कई सारे कॉलेजेस के पार्टिसिपेंट भी आए और हमने एक सिंपल सा चार एक्शन का एक एक्शन फॉर क्लाइमेट करेक्शन ऐसा प्लान नेशनल कैंपेन बनाया है पहला एक्शन है एनर्जी लिटरेसी करना जैसे मेरे शर्ट पे लिखा है एनर्जी uh, लिटरेट सब लोग बने दूसरा है क्लाइमेट uh, करेक्शन करना हर दिन करना तो हमने एक हर मंडे बिना आयरन के कपड़े पहनना ऐसे एक फैशन बनाना है तीसरा अपनी इलेक्ट्रिसिटी का बिल कम करना है ताकि जन नो वी से प्रिवेंशन बेटर देन और चौथा हम सबको सोलर पे जाना है और एक कमरा सोलर का ऐसा एक हमारा प्लान है तो चार एक्शन से हर व्यक्ति को ये चार एक्शन लेना चाहिए बट आई एम रियली वेरी हैप्पी थैंक्स टू Uh, the NSS unit here, thanks to थैंक्स टू सी कॉलेज ऑफ College of Engineering, thanks to uh, Dr. Pal for organizing this wonderful event. वंडरफुल इवेंट और मुझे उम्मीद है कि हम सब लोग मिलेंगे और मिलके एक बड़ा सुधार करेंगे ताकि हमारे लिए और हमारे आने वाले भविष्य के लिए इस धरती को एक रहने लायक सस्टेनेबल दुनिया बना सके थैंक यू वेरी मच थैंक यू प्रकट महाराष्ट्रला लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करायला अजिबात विसरू नका बरं का